रॉयल एनफील्ड लवर्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर। मेरा नाम है नकुल और आप देख रहे हैं रॉयल एनफील्ड लवर चैनल। दोस्तों, आज बात करते हैं हम रॉयल एनफील्ड के लिए इंजन प्लेट की। जी हाँ दोस्तों, आपकी रॉयल एनफील्ड के लिए इंजन प्लेट की। सबसे पहले मैं बात करूं, बहुत मजा आ रहा है आप लोगों के साथ काम करने में। जी हाँ दोस्तों, बहुत प्यार मिल रहा है आप लोगों से। साइलेंसर्स की जो हमारी रेंज है आप तक पहुंच रही है 2000 रुपये में। और फोक लाइट्स 35 रुपये में भी फोक लाइट्स आपने जो देखी और हमने आपको जो दिखाई, बहुत प्यार मिल रहा है आप लोगों से। उसी तरह से आज हम लेके आए हैं आपकी रॉयल एनफील्ड के लिए इंजन प्लेट। बहुत ही प्यारा आइटम है, आपकी रॉयल एनफील्ड में लगने के बाद बहुत ही प्यारा लुक आता है उसका। चलिए दिखाते हैं आपको और करते हैं उसकी अनबॉक्सिंग। दोस्तों, शुरू करते हैं उस इंजन प्लेट की अनबॉक्सिंग और दिखाते हैं आपको रॉयल एनफील्ड के लिए इंजन प्लेट। कुछ ऐसा दिखेगा। देख सकते हैं आप दोस्तों एक बार फिर आपकी रॉयल एनफील्ड के लिए इंजन प्लेट कुछ इस तरह से। देखिए दोस्तों, क्लासिक। जी हाँ दोस्तों, क्लासिक लिखा हुआ है। क्लासिक 350 थंडरबर्ड एक्स। किसी भी गाड़ी पे लगा सकते हैं आप इसको। पूरा मेटल में। जी हाँ दोस्तों, पूरा मेटल में। और इसके साथ आते हैं कुछ क्लेम्स। जी हाँ दोस्तों, कुछ 3 क्लेम्स हैं इसके साथ। बहुत ही आसान तरीका है इसको लगाने का। चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको आपकी गाड़ी में कैसे इंस्टॉल होगा ये। देखिए दोस्तों, इस पे क्लेम्स हमने इंस्टॉल कर दिए हैं। कुछ इस प्रकार से ये क्लेम्स लगेंगे। ये 2 आपके नीचे लेग गार्ड पे, लेग गार्ड के नीचे जो इंजन वाली साइड में जगह 2 बोल्ट्स होते हैं, वहाँ पे आपके ये बोल्ट्स लगेंगे। और ये आपकी चेसिस में लगेगा। ये देखिए दोस्तों, कुछ लगने के बाद इस तरीके से दिखता है ये रॉयल एनफील्ड में आपकी। ये पहला क्लेम हमने इसमें नीचे कस दिया है और ये चेजेस वाला क्लेम ऊपर आप देख सकते हैं। बहुत ही इजी टू इंस्टॉल है, आप भी इसको खुद लगा सकते हैं और इसका मज़ा ले सकते हैं। इंजन प्लेट रॉयल एनफील्ड के लिए। तो देखा आपने दोस्तों, रॉयल एनफील्ड में लगने के बाद कितना प्यारा लुक आता है इसका इंजन प्लेट का। इंजन प्लेट भी कह सकते हैं, चेसिस प्लेट भी कह सकते हैं, जो आप कहना चाहें इसको। अब करते हैं इसकी प्राइस की बात। 750 रुपये। जी हाँ दोस्तों, 750, 750 रुपये का ये आइटम। कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। 750 रुपये आप ऑर्डर करें 9827561928। हम कैश ऑन डिलीवरी पर आपको ये भेज देंगे। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा प्रोडक्ट कैसा लगा आपको। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे बहुत जल्द कुछ नए प्रोडक्ट के साथ, कुछ नए आइटम के साथ। रॉयल एनफील्ड लवर चैनल।